आपको पता है, एक छींक आपकी जान भी ले सकती है। हाँ, और अगर आप लगातार 100 बार छींकें तो आपके शरीर के अंदर ऐसा कुछ हो सकता है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। सोचो, आप आराम से बैठे हो, अचानक छींक, फिर एक और ये रुक ही नहीं रही। 100 बार छींकने पर क्या होगा? सबसे पहले आपकी नाक और गला जलने लगेंगे। हर छींक एक छोटा ब्लास्ट होती है। फिर सिर में प्रेशर इतना बढ़ेगा कि आपको तेज हेडेक और चक्कर आने लगेंगे। बॉडी पूरी तरह थक जाएगी क्योंकि ये एक मिनी वर्कआउट जैसा है। और रेयर केस में तेज छींक से ब्लड वेसल्स भी डैमेज हो सकती हैं। तो ये सब अक्सर होता है एलर्जिक राइनाइटिस या इन्फेक्शन की वजह से। तो अगली बार छींक को इग्नोर मत करना, क्योंकि ये सिर्फ एक छींक नहीं, आपके शरीर का वार्निंग सिग्नल है।